चलो दोस्तों, मैं ड्रिल मशीन का अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। हाई कंपनी का ड्रिल मशीन है ये। बेस्ट क्वालिटी का है। 500 वोल्ट का है। इससे सेज अच्छी तरह से पड़ते हैं। जो दीवार हो कोई भी हो, इसमें सेज अच्छी तरह से ही इसका काम कर सकता है। चलो इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। इसके साथ में क्या क्या है वो दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये 2250 रुपये में पड़ा है मेरे को। बेस्ट है ये ड्रिल मशीन। दोस्तों, मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन तो मेरा मत भूलें, क्योंकि हमारे रोज़ आने वाली वीडियो आपको आ सकते पहले। देखो, ये स्लो से दबाना है दोस्तों। ये स्लो ज़्यादा वजन देके तो ये बिगड़ सकता है और जल्द भी जाएगा। इससे स्लो हाथों आते ये छेद पड़ना है। बेस्ट है, हाई पावर का है, हाई पावर कंपनी का है। और इसके साथ ही आया है इसका जो छेद करने का आता है वो किले। कोई भी दीवार हो, इसका छेद पड़ सकता है। इससे बीच में से निकल जाएगा। ये हाई पावर का है, 500 वोल्ट का है। अगर ये दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।